हाय फ्रेंड्स, टेक्निकल सपोर्ट 10 पर आपका स्वागत है। देखिए 32 इंची एलईडी आप एलजी का मॉनिटर नहीं है, टीवी आया है जिसका प्रॉब्लम है। लाइट तो जल रहा है, मतलब आपका डिस्प्ले नहीं दे रहा है। देखिए हमने खोल के रखा। देखिए इसमें देखिएगा, ये जो आउटपुट में जो कैपेसिटर होता है, देखिए ये इसका मेन बोर्ड है जिसमें 2 HDMI है, VGA है, आउट है, इन है, सब कुछ है, बहुत सारा है, बहुत पुराना है ये। 8-9 साल का होगा, ओल्ड है। देखिए इसको पावर लगाएंगे, देखिए लगा के आपको दिखाता हूँ, ठीक है। देखिए इसका लाइट दिखा रहा हूँ। देखिए लाइट थोड़ा थोड़ा जल रहा है, ठीक है। इसका में देखिए मेन बोर्ड में लाइट जल रहा है, ठीक है। और इसमें देखिए ये जो तीनों कैपेसिटर है, ये देखिए फूल गया है, ये खराब हो गया है। देखिए ये तीनों देखिए थोड़ा सा ऊपर आ गया, ठीक है। चलिए इसको चेंज करके देखेंगे क्या प्रॉब्लम सॉल्व आउट होता है कि नहीं। देखिए इसको हम लाइट दिखा रहा हूँ, देखिए थोड़ा लाइट जल रहा है, मतलब आउटपुट का वोल्टेज ठीक नहीं है, ठीक है। चलिए इसको देखिए, अब खोलेंगे कैपेसिटर। देखिए बोर्ड हमने खोल दिया। खोलने के बाद देखिए तीनों कैपेसिटर, देखिए ये थोड़ा सा फूल गया है। ये भी देखिए फूल गया है, ठीक है ना। ये 1000 आपका 25 वोल्ट का होगा, ठीक है। और इस वाला जो है उस तरफ वो 10 वोल्ट का होगा, 3300 का है माइक्रोफैट, ठीक है। चलिए इसको हम खोल के आपको दिखाएंगे, ठीक है। बोर्ड सभी ठीक ठाक ही नज़र आ रहा है, ये आउटपुट का वोल्टेज नहीं दे रहा है, मतलब ये कैपेसिटर का ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। दिखा रहा हूँ, ये देखिए इस वाला और ये दोनों, ठीक है। देखिए खोल के रखा, देखिए आपका 1000 माइक्रोफैराड 35 वोल्ट का है। देखिए अरे और दोनों है, 3300 माइक्रोफैराड का 10 वोल्ट का है। और ये भी देखिए 1035 वोल्ट का है, ठीक है। चलिए इसको हम खोल तो दिया। अभी देखिए नया वाला लगा दिया जो आपका सेम टू सेम है, और ये वाला साइड में जो एक है 10 वोल्ट का, वो थोड़ा सा कम लगा दिया, ठीक है। चलिए आप लगाने के बाद देखिए आपको दिखाता हूँ। ये पावर लगा दिया और देखिए ये देखिए ये ऑन हो गया। देखिए आपको दिखा रहा हूँ, ये HDMI दिखा रहा है। देखिए ये बहुत ओके हो गया, सिर्फ ऐसे तीनों कैपेसिटर चेंज किया और ये ओके हो गया, ठीक है। थैंक यू वॉचिंग माय वीडियो। प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट जरूर कीजिएगा। थैंक यू।